अब छत्तीसगढ़ के मौसम पर एक नजर डालते हैं, जहां प्रदेश के कई इलाकों में बारिश की संभावना जताई जा रही है। रायपुर और बस्तर संभाग में बारिश के आसार हैं। 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आंधी चलने की भी संभावना मौसम विभाग की ओर से जताई है। हालांकि आपको ये भी जानकारी दे दें कि प्रदेश में सबसे ज्यादा तापमान फिलहाल धमतरी में बना हुआ है। 42.4 डिग्री सेल्सियस तापमान रिकॉर्ड किया गया। इधर रायपुर में भी तापमान 40 डिग्री के पार है। रायगढ़ में 42 डिग्री पारा दर्ज किया गया है। फिलहाल छत्तीसगढ़ में भीषण गर्मी का दौर जारी था, लेकिन अब बेमौसम बारिश ने मौसम में ठंडक घोल दी है, लेकिन लोगों की परेशानियां बढ़ गई हैं।